हेलो फ्रेंड्स। तो फाइनली मेरी आने वाली हिंदी फीचर फिल्म लाइफ ऑन रोड का फॉली हो गया है और भरत मस्के दादा ने बहुत ही अच्छा काम किया है, बहुत ही मेहनत किया है इस फिल्म के लिए। तो मैं आज आप सबको मिलाता हूं भरत मस्के दादा से, जो बताएंगे कि उन्होंने फॉली की शुरुआत कैसे की, कौन कौन सी फिल्में की हैं। तो हमारे साथ है मस्के दादा, इनसे बात करते हैं। मस्के दादा, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज बताइए, जो लोग देख रहे हैं हमारा वीडियो, तो आपने फॉली की शुरुआत कैसे की, कैसे आइडिया आया कि आपको फॉली करना चाहिए और कौन कौन सी फिल्में की है आपने, बताइए। बहुत सारे फिल्म के तो मैं एक पिक्चर देख रहा था, उसमें चलने मिलने के भी कुछ साउंड आते थे। तो मैं देख ला यार, हम लोग भी वही कर लेते, लाइव चलने के साउंड देख लेते। क्रिएटिव करना पड़ता है उसको, बहुत सारा साउंड होता है जो शूट के टाइम पे नहीं कर सकते, वो हम लोग स्टूडियो में जाके फिर के क्रिएट कर लेते। ग्लास का हो या पानी का हो या चलने का फुटस्टेप का हो, तो हम लोग सब लाइट लाइव कर लेते हैं। तो आपने कौन कौन सी फिल्में की है ये भी बताइए। बहुत सारे फिल्म के, अभी इतना सारा तो बता नहीं सकते। अभी एक मराठी भी फिल्म की है, मंगलसूत्र। फिर एक दूसरा एक अभी के एक रुद्रा। और बहुत सारे इससे भी बड़ी बड़ी फिल्में भी की है। बहुत सारे फिल्म करते हैं, बहुत काफ़ी दिनों से करते हैं। कितने साल हो गए आपको? अभी तो बहुत मतलब 2000 से फॉली सब करते आ जा रहे हैं उससे। मतलब करीब करीब 22-23 साल हाँ हो गए 22, हैं। हाँ 22-23 साल से हो गया यही करते। काफ़ी दिनों से मतलब 82-83 से इस लाइन में आए थे। 82, अरे वाह। तो जैसा कि मस्के दादा ने बताया कि जब ये फिल्में देखते थे तो ये चलने का साउंड, पत्ते का साउंड, ये सब सुनते थे तो इनको बड़ा ही अट्रैक्ट करता था। असिस्ट भी किया था किसी को आपने? जी साल भी। अच्छा, सालवी जी को। हाँ। तो इन्होंने पहले असिस्ट किया और फिर आज कम से कम इंडिपेंडेंट 22 से 23 साल हो गए हैं इनको फॉली का काम करते हुए। तो काफ़ी अच्छा लगा इनसे मिलके। मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।